हे गाइस, आज मुझे अंडे खाने का बहुत ज़्यादा मन कर रहा था, इसीलिए मैंने 2 अंडे लिए, उसे बॉयल किया। 5 मिनट बाद उसका आउटर शेल निकाला, उसे स्प्लिट किया और उस पर मसाला डाला। नमक, लाल मिर्च, काली मिर्च पाउडर के साथ गरम-गरम अंडे को मैंने खाया और मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया। वैसे तो मैं अंडा रेगुलरली खाती हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बट आज मैं काफ़ी दिन बाद खा रही थी। ऑमलेट, एग करी, बॉइल्ड एग या हाफ बॉइल्ड, इन सब में से मुझे बॉइल्ड एग विद ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट खाना सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। एक फन फैक्ट ये भी है कि बचपन से हमारे घर में कभी भी किसी को कफ होता है तो मम्मी हमें बॉइल्ड एग में पेपर डाल के देती है, जिससे हमारा कफ भी काफ़ी हद तक इम्प्रूव होता है।